ये यहाँ पे सेंसर का बटन लगा है, ये सेंसर लगा हुआ है। इंटरलॉक सेंसर वाले की अंडरग्राउंड फिटिंग दी है जो नीचे की ओर जा रही है सीधी। ये सामने लॉक देख रहे हैं, ये सेंसर वाला लॉक है। ये सेंसर वाला लॉक है, यहाँ से पुश करते हैं, ये पुश किया, गेट खुल गया। और ये बाहर से है, ऐसा बाहर से चाबी से खुलता है। ये चाबी इसकी मैं लेके आ रहा हूँ। ये चाबियाँ हैं इसकी। और ये गेट को हल्का सा दबाया, गेट लग गया। ये सीसी कैमरा लगा हुआ है, इसकी भी फिटिंग अंडरग्राउंड दी है। और यहाँ से चाबी लगाकर चाबी लगा दी है, इसको पुश किया, थोड़ा सा खींचा, गेट खुल गया। इसका करीबन खर्चा 6,000 रुपये का आया है। 6,000 रुपये का खर्चा आया है इसका। 3-3.5 हज़ार रुपये का लॉक है, बाकी की लेबर वगैरह मिला के।